जय हिंद साथियों। अभी कुछ समय पहले यहाँ ग्राम ककरा में हम लोग आम आदमी पार्टी के सभी पौरी विधानसभा के कार्यकर्ता यहाँ पे आए थे, तो हमने इस हेडपंप की हालत को देखा और इसकी आवाज़ को उठाया हमने और इनकी समस्याओं को हमने प्रशासन के आगे रखा और प्रशासन ने इनकी समस्या का समाधान कर दिया है। आज भाई आप इस कार्य से संतुष्ट हो क्या? तो भैया बाड़ी जमे कर रहा पानी बगल में आकर बोलो, बगल में आजा भाई। आ जाओ। पहले कितनी दिक्कत आ रही थी? जा बंद कर लो अभी। पहले तो गानी दिक्कत आ रही है मैंने कहा। अब ये समस्या का समाधान हो गया आपका? हाँ हुआ तो पानी निकलते बढ़िया। संतुष्ट हैं आप? हाँ तो बढ़िया। तो हम आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता क्षेत्र में जाएंगे और लोगों की समस्या को निकाल के लेकर आएंगे और प्रशासन शासन के आगे रखेंगे। अगर शासन प्रशासन अगर इस तरीके से कार्य करती है तो सराहनीय है, अगर कार्य नहीं करती तो समस्याओं को लेकर जन आंदोलन आम आदमी पार्टी द्वारा किया जाएगा आने वाले समय में। जय हिंद साथियों। जी। कैसा लग रहा है चलाने में? लोड पड़ रहा है का? पौरी विधानसभा के आदिवासी बस्ती ग्राम ककरा की है ये। कुछ समय पहले हम लोगों ने ये पानी की समस्या को लेकर एक वीडियो डाला था। वह वीडियो ऊपर तक प्रशासन तक जनप्रतिनिधियों तक पहुंचा है और इन लोगों की समस्या का समाधान हुआ है। भाई आपकी समस्या का समाधान हो गया? होगा भैया। और अब कोई दिक्कत है हेडपंप पे? नहीं है भैया। इसी तरीके से आम आदमी पार्टी क्षेत्र बाई क्षेत्र जाकर जनता की समस्याओं को निकाल कर लेके आएगी और जनप्रतिनिधियों के आगे रखेगी। जनप्रतिनिधि अगर कार्य करते हैं तो ठीक, नहीं तो जनता को लेकर जन आंदोलन किया जाएगा। जय हिंद साथियों। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। नारा लगा भाई। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। बस काट दो।